दोस्तों हमने ये पिंजरा खाली हो गया था, हमने इससे सोचा कि मिट्टी ना निकालें और इसमें हमने ये हमारा ट्राइयो है, इसका मेरे को सही से नाम याद नहीं है। ये पूरा जोड़ा जो है हमने 3 है, एक 2 मुर्गियाँ 1 मुर्गा, ये हमने यहाँ पे शिफ्ट कर दिया। अभी अंधेरा हो रहा है काफ़ी, आज समय लाइटिंग थोड़ी कम हुई भी है, तो इंशाल्लाह कल आपको दिन में दिखाएंगे। ये हमने यहाँ शिफ्ट कर दिया, इसके अलावा वो वहाँ शिफ्ट कर दिए। तो आज हमारा काम जो है ये यहीं पे वाइंड अप होता है और काफ़ी रात भी हो गई, अब परिंदों को भी बंद करते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाजमी लाइक करना और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।